हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे एंटीबायोटिक टैबलेट के बारे में जो कि मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकने वाली है, काफ़ी फ़ायदेमंद भी है, जो कि ऑगमेंटिन टैबलेट है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं ऑगमेंटिन टैबलेट के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशन का क्या काम है, आप इसे किस-किस पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके क्या डोज़ होनी चाहिए, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, किसको नहीं लेनी चाहिए, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं ऑगमेंटिन जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। अगर हम बात करें इसकी टैबलेट फॉर्म, सिरप फॉर्म तो ये आपको काफ़ी सारी वैरायटी में मिल जाती है। अगर हम बात करें टैबलेट की तो आपको टैबलेट की एमजी 375 से शुरू होके आपको 1000 तक एमजी जाती है, जैसे कि 375 एमजी, 625 एमजी और एक 1 ग्राम के एमजी में आपको मिल जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें सिरप में तो सिरप में भी आपको ऑगमेंटिन डीओ और डीडीएस के पैकिंग में मिल जाती है। तो यह बात थी हमने ऑगमेंटिन के बारे में। अब हम बात करते हैं इसमें कॉम्बिनेशन के बारे में। तो ऑगमेंटिन कॉम्बिनेशन में जो कि काफ़ी जानी-मानी कॉम्बिनेशन होता है जो कि एमोक्सिसिलिन, कार्बोनेट, पोटेशियम है। जैसे कि अगर हम बात करें कौन से पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है तो ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है। इसके बाद ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करने में ख़ास रूप से काम करती है। तो यह था इसके एमोक्सिसिलिन के बारे में। अब हम बात करते हैं एमोक्सिसिलिन के क्या-क्या यूज़ है, क्या-क्या फ़ायदे हैं। अगर हम बात करें तो इसके फ़ायदे तो ये सबसे ज़्यादा टॉन्सिल्स के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर आपको ब्रोंकाइटिस की खाँसी है, ईयर, नोज़, थ्रोट से जुड़ा कोई प्रॉब्लम है, आपको किसी तरह का ऑपरेशन हुआ, उसको कोई जख्म है तो उसको भरने में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा आपको स्किन एलर्जी है, स्किन में जख्म होना, उसको भरने के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा आपको यूटीआई इन्फेक्शन है तो उसमें भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा एलर्जी, फीवर, कोल्ड, टीथ में पेन होना, दाँतों में दर्द होना, जख्म होना किसी तरह का, तो आपको इन सभी पर्पज़ में इस्तेमाल करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा वायरल कोल्ड फीवर में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सभी पर्पज़ों में इसे इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि खाँसी-जुकाम फीवर में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद अगर आपको किसी तरह का जख्म होता है तो उसको भी भरने में इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सभी पर्पज़ में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें बच्चों में तो बच्चों में भी इसमें से कोई प्रॉब्लम होती है जैसे कि टॉन्सिल्स, खाँसी होना या फीवर होना तो उसमें इसे इस्तेमाल किया जाता है बच्चों के लिए। तो यह था इसके यूज़ के बारे में। अब हम बात करते हैं इसके डोज़ के बारे में। तो डोज़ आपको डॉक्टर से कंसल्ट करके लेनी चाहिए और डॉक्टर आपको कंसल्ट करके ही आपको देख के बताएँगे कि आपको कौन-सी टैबलेट लेनी चाहिए, सिरप लेना चाहिए। अगर आप 5 साल से नीचे के बच्चे हैं, अगर आप बच्चे को देते हैं तो आपको डीओ सिरप देना पड़ता है। अगर आप 5 साल से ऊपर का बच्चा है तो आप डीडीएस सिरप दे सकते हैं 5 एमएल दिन में 2 बार। अगर हम बात करें नॉर्मल व्यक्ति को तो 375 एमजी दिन में 2 बार लिया जा सकता है ऑगमेंटिन 375 एमजी। तो यह था डोज़ के बारे में और आप इसके लेने के बाद कोई भी एंटासिड टैबलेट ज़रूर लें। इसके बाद खाना खाने के बाद ही आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। अगर हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि अगर आपको सूट नहीं करता है या अगर आपको ज़्यादा गर्मी कर जाती है तो आप जैसे कि आपको लूज़ मोशन हो सकता है, कब्ज़ हो सकती है, स्किन एलर्जी हो सकता है। इसके अलावा अगर आपको सर में दर्द हो सकता है, ऐसे-ऐसे प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपको सूट नहीं करता है तो। अगर हम बात करें किसको नहीं लेनी चाहिए तो अगर आप किडनी पेशेंट हैं तो आप इसे इस्तेमाल ना करें और इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें। तो यही था ऑगमेंटिन के बारे में और एमोक्सिसिलिन के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको ये वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।